1.5 टन एसी में कितने नंबर की कैपिलरी लगानी चाहिए। एक हमारे दोस्त ने पूछा है कि 1.5 टन में कितने नंबर की कैपिलरी लगानी चाहिए। तो आज हम इस वीडियो में छोटा सा वीडियो होने वाला है। आज हम बात करेंगे 1.5 टन में, 2 टन में और 3 टन में कितने नंबर की कैपिलरी लगानी चाहिए और क्या तरीका क्या होता है। कैपिलरी अगर आप चेंज करना चाहते हैं, कैपिलरी फ़िल्टर अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो कितने नंबर की कैपिलरी आप लगा सकते हैं। एक आइडिया मैं आपको बता दूंगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा है ना। अगर थोड़ा सा 9-10 का डिफरेंस होता है तो कभी कभी कोई दिक्कत नहीं होता है, लेकिन डिफरेंस नहीं करना चाहिए। कितने नंबर की कैपिलरी लगानी चाहिए और लास्ट में मैं कैपिलरी का पूरा डाटा मैं आपको दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी हम बात करते हैं कि कैपिलरी अगर आप चेंज करना चाहते हैं किसी भी सिस्टम में, 1.5 टन में, 2 टन में, 1 टन में, तो कितने नंबर की लगानी चाहिए। तो उससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि कैपिलरी जब हम चेंज कर रहे होते हैं तो उसमें एक पुराना कैपिलरी होता है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, डेटा आपके पास नहीं है, तो आप कैसे चेंज करेंगे। एक तो होता है कि डेटा होता है जो कि कुछ सबको समझ में नहीं आता है, वो डेटा कि किस तरह की कैपिलरी हमें चेंज करनी चाहिए। 1 टन में अगर बात की जाए तो 8 नंबर की कैपिलरी हमें लगानी चाहिए, 8 नंबर की। अगर 1.5 टन में यूज कर रहे हैं तो भी हमें 8 नंबर की कैपिलरी लगानी चाहिए। अगर आप 2 टन का एसी आप कैपिलरी रिप्लेस कर रहे हैं तो वहाँ पर 9 नंबर की कैपिलरी लगानी चाहिए। अगर आपके पास डेटा नहीं है, आप नहीं जानते हैं कि कितने नंबर की कैपिलरी लगानी चाहिए, और यहाँ पर ध्यान देखिए, ये तो मैं बताऊंगा कि आप जो पुराना कैपिलरी है उसको उसके सेम साइज़ का कैपिलरी आप लगा सकते हैं, लेकिन कभी कभी कंपनी R410 में, R32 में सिंगल कैपिलरी लगा के देती है ना। यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं लोग। सिंगल कैपिलरी लगा के देती है, वहाँ पर आप कंप्रेसर को रिप्लेस करते हैं। अब 1.5 टन का कंप्रेसर है, 2 टन का कंप्रेसर है, उस कंप्रेसर को आप निकाल करके नया कंप्रेसर आप अगर मानिए कि वहाँ पर स्क्रॉल टाइप कंप्रेसर है तो उसे निकाल करके आप रोटरी कंप्रेसर लगा रहे हैं, रोटरी कंप्रेसर निकाल करके स्क्रॉल लगा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या प्रोसेस होता है कैपिलरी का। तो यहाँ पर देखिए, अगर R410 रेफ्रिजरेंट पहले है और कंपनी ने सिंगल कैपिलरी लगा के दिया है, आप वहाँ पर स्क्रॉल टाइप कंप्रेसर है वहाँ से निकाल करके आप रोटरी कंप्रेसर लगा रहे हैं, तो ध्यान में रखिए कि सेम कैपिलरी आपको नहीं लगानी है ना। वहाँ पर सिंगल कैपिलरी लगा हुआ है, पहले से कंपनी लगा के दी है। तो यहाँ पर हमें, अगर हम कंप्रेसर चेंज कर रहे हैं तो हमें 2 कैपिलरी वहाँ पर लगानी चाहिए। 8 नंबर की, अगर 1.5 टन का एसी है तो 8 नंबर की 2 कैपिलरी लगानी चाहिए। 36 इंच का हमें 1 मीटर से कम, 1 मीटर का कैपिलरी नहीं लगाना चाहिए। इस तरह से नाप ले आप। 36 जो है, 36 इंच का कैपिलरी, 36 से लगभग 25 से 36 इंच का कैपिलरी आप लगा सकते हैं, डबल कैपिलरी। अगर सिंगल कैपिलरी है तो आप सिंगल कैपिलरी को निकाल दें। अगर सेम कंप्रेसर है, सिर्फ आप कैपिलरी चेंज कर रहे हैं, तो अगर सिंगल कैपिलरी है तो भी निकाल करके डबल लगा दें आप, क्योंकि सिस्टम थोड़ा सा पुराना हो चुका है, कंप्रेसर थोड़ा सा पुराना हो चुका है। उसका पंप करने का जो प्रोसेस होता है, जो पंप करने का उसका कैपेसिटी है वो कम हो चुका है। तो हमें क्या करना है, वहाँ पर सिंगल कैपिलरी से हमें काम नहीं चलेगा कि सिंगल कैपिलरी कंपनी लगा के देती है, कंप्रेसर का पंपिंग बिल्कुल परफेक्ट होता है, बहुत तेज़ी से पंप करता है, तो सिंगल कैपिलरी से काम चल जाता है। लेकिन थोड़ा सा पुराना है, 4 साल 5 साल 10 साल पुराना है सिस्टम, कंप्रेसर ख़राब नहीं हुआ है तो कैपिलरी रिप्लेस कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप एक कैपिलरी को निकाल करके डबल कैपिलरी वहाँ पर लगा दें। 8 नंबर की, वहाँ पर देखिए कंपनी वाले 8 नंबर की कैपिलरी लगा के देते हैं सिंगल कैपिलरी, लेकिन उसे निकाल करके हमें डबल कैपिलरी लगाना है 8 नंबर की। 1 टन में 8 नंबर, 1.5 टन में 8 नंबर और 2 टन में 9 नंबर की कैपिलरी लगाते हैं, और 2.5 टन में, 3 टन में, ऐसे ऐसे उसका जो है, जो 3 टन का होता है 11 नंबर की कैपिलरी, 10 नंबर की कैपिलरी। तो इसका जो डेटा है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा हमारी वेबसाइट का, वहाँ से क्लिक करके आप जा करके फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं कि कौन सी कैपिलरी, कितने नंबर की कैपिलरी कौन से टन में लगाना चाहिए। तो ये तरीका होता है। वैसे तो अगर आप पुराना डबल कैपिलरी लगी हुई है कंपनी से, तो उसे आप सेम कैपिलरी आप लगा करके सेम कैपिलरी से आप रिप्लेस कर दें, मार्केट से ख़रीद के लेके आएँ। और फ़िल्टर तो सेम होता है, 1 टन का 1.5 टन का जो भी फ़िल्टर लगा होता है उसमें फ़िल्टर में कोई दिक्कत नहीं है। फ़िल्टर का काम होता है रेफ्रिजरेंट को छानने का,
रेफ्रिजरेंट को प्योर करने का उसका काम होता है। तो आप आसानी से इस तरह से आप कैपिलरी को चेंज कर सकते हैं। बाकी और भी मैं कैपिलरी को चेंज करके बिल्कुल प्रैक्टिकल में वीडियो बना रखा हूँ कि कैपिलरी को कैसे रिप्लेस किया जाता है, फिल्टर को कैसे चेंज किया जाता है और कैपिलरी लगाने का तरीका क्या होता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कैपिलरी को जब हम लगा रहे होते हैं ना, तो कैपिलरी का जो मुंह होता है, जो सिरा होता है, वो ब्रेजिंग से ज़्यादा हीट होकर के वो क्या होता है कि बंद हो जाता है। और लगाने के बाद क्या पता चलता है कि ये लो अभी तो सिस्टम काम नहीं कर रहा है, कंप्रेसर ओवर हीट होकर के ट्रिप हो रहा है। तब हमारे अंदर कन्फ्यूजन आता है कि ये इसमें दिक्कत कहाँ पे है। कैपिलरी भी हमने चेंज कर दिया, जबकि क्या होता है कि कैपिलरी का मुंह बंद हो जाता है ब्रेजिंग करते समय। तो एक ऐसा तरीका होता है जिससे आप कैपिलरी जब हम चेंज कर रहे होते हैं तो कैपिलरी का मुंह कभी भी ज़िंदगी में, लाइफ टाइम में कभी भी याद रखिए। अगर उस वीडियो को आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके देखिए वीडियो को। प्रैक्टिकल में बता रखा हूँ कि कैपिलरी चेंज करने का तरीका क्या होता है, जिससे आप कभी भी कन्फ्यूजन नहीं होगा कि कैपिलरी का मुँह बंद हो गया है या फिर कैपिलरी में कोई प्रॉब्लम है। कैपिलरी क्योंकि चेंज करने के बाद भी आप देख सकते हैं। जब अगर आप मेरे तरीके से कैपिलरी को चेंज करेंगे तो लगाने के बाद, ब्रेजिंग करने के बाद भी आप देख सकते हैं कि हाँ कैपिलरी का मुंह बंद नहीं हुआ है। तो क्या तरीका होता है, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो ये छोटा सा वीडियो था, छोटी सी जानकारी थी। मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा, वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन, कोई डाउट रह जाता है तो बेझिझक आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।